ये भालू जमीन पर बिज डालकर सुई धागा से सील देता। ये बतख फसल काटने में इतने बिजी कि अपने बच्चे को भी फसल में लपेट लेते। ऐसा मत करो मेरी जान। ये गधा तो इससे भी डेंजरस घोड़े के गले में रस्सी डालता और खेत का पूरा काम करवा लेता। भगवान क्या जुल्म है। मुर्गियां आती और अंडा देने के लिए हाजिरी लगाकर अंदर जाती। मुर्गा सारा अंडा निकाल के मोटू के पास भेज देता। तभी मोटू बक्से में ढक्कन लगाकर कील ठोक देता। तभी इल्ली आती और अपने पुर्जे अलग करके कील ठोकने लगती। कुत्ता बकरी के पैर पकड़कर खड्डा करने लगता। इल्ली जमीन में खड्डा करती और पंछी ऊपर से आके खड्डे में बीज डालते। मक्खियाँ ड्रैगन फ्लाई के ऊपर बैठकर आती और ऊपर से बीज गिराने लगती। खरगोश उसी बीज के ऊपर मिट्टी डाल के ढक देते हैं। जल्दी कर। यह पंछी ऊपर से उड़कर आता और मुंह में नदी का पानी भर के बीजों के ऊपर बारिश करवा देता। पंछियों की मेहनत रंग लाती और खेत